हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 14 5G एंड रेनो 14 प्रो 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड्स प्रॉब्लम्स। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आप साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करना चाहते, जैसे गाइस आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड प्रॉप नहीं हो रहा है, तो आप चाहते कि यह प्रॉब्लम्स को आप ठीक करें, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन करिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पर जाइएगा। तो यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। एंड उसके बाद आप नीचे में मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को गाइस यहाँ से फुल इंक्रीज़ कर दीजिएगा। एंड नीचे में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन आपके फ़ोन में देखिए सेट है या नहीं, तो आप चेक कर लीजिएगा कि तो आपके फ़ोन में देखिए साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।